આંતરરાષ્ટ્રીય અને રાષ્ટ્રીય પહેલો પર નિરાધાર આઈસીએસઆઈ દ્વારા તાજી પ્રવૃત્તિઓ કંપની સેક્રેટરીઝ ઓફ ઇન્ડિયા આઈસીએસઆઈ પોતાની નવી પહેલો દૃષ્ટાંત તરીકે વિવિધ કાર્યક્રમો તાલીમ અને આંતરરાષ્ટ્રીય મંચો પર વ્યવસાયિક ઇકોસિસ્ટમને સશક્ત બનાવી રહી છે આજે આઈસીએસઆઈના ડબ્લ્યુ આઈ અમદાવાદ ચેમ્બર દ્વારા ગુજરાત યુનિવર્સિટી અમદાવાદના સેનેટ હોલ ખાતે છસોથી વધુ સહભાગીઓ સાથે પંદરમો સ્થાપના દિવસ ઉજવવામાં આવી રહ્યો હતો આ કાર્યક્રમમાં આઈસીએસઆઈના પ્રમુખ સી એસ ધનંજય શુક્લા આર ના પ્રમુખ સી એસ પવન ચાકડ અને ચોથા રાજ્ય નાણાં પંચ અધ્યક્ષ શ્રી યમલ વ્યાસ ઉપસ્થિત રહેશે ટેકનિકલ સત્ર બાદ સાંસ્કૃતિક કાર્યક્રમ પણ યોજાશે स्वागत है मैं सी एस धन शुक्ला हूँ मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष बारह शिक्षित संस्थान मेरी भाई हो सी एस पवन चाण्डे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं मेरे दाई हो सी एस राजेश सेंट्रल मेंबर हैं इसी बीच बात नहीं है तो प्रयासिक चरमैन अभिषेक छात्र जी काउंसिल मेंबर जिनल काउंसिलो चेयरपर्सन अहमदाबाद चैप्टर आज हम सभी यहाँ पर एकत्रित हुए क्योंकि अहमदाबाद चैप्टर तो हमारा एक बहुत प्रमुख चैप्टर है फ्लचना ब्रेड का चैप्टर है उसका बावनवा फिफ्टी सेकेंड फाउंडेशन डे सेलिब्रेशन है चैप्टर की स्थापना चार अगस्त उन्नीस सौ तिहत्तर तो को हुई थी लगभग अहमदाबाद चैप्टर में दो हजार नंबर और काफी बड़ी संख्या स्टूडेंट्स की है तो आज लगभग छः सौ प्लस लोगों का समागम है बावनवे स्थापना दिवस समारोह में और मुख्य अतिथि के रूप में सी एस अमल ब्याज जी आने वाले हैं जो स्टेट फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन हैं और कंपनी सेक्रेटरी की जो उभरती भूमिका है भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास में कॉरपोरेट गवर्नेंस व्यावसायिक सुशासन है उसके विकास में उस पर चर्चा रहने वाली है और हमारा ऐसा मानना है कि साढ़े छः परसेंट की विकास दर के साथ जो भारतीय अर्थव्यवस्था की बढ़ती दर है उसमें जितने ट्रेड बिजनेस और इंडस्ट्री का इस्टेब्लिशमेंट ऑलरेडी हो चुका है या होने वाला है उसमें कंपनी सेक्रेटरी की भूमिका कॉरपोरेट लॉज के कम्प्लायंस में कॉरपोरेट गवर्नेंस का जो स्टैब्लिश फ्रेमवर्क है उसको और ज़्यादा प्रमोट करने में और जितने आने वाले समय में कॉरपोरेट गवर्नेंस या कॉरपोरेट लॉज में चुनौतियां हैं उनके निवारण में कंपनी सेक्रेटरी की बहुत बड़ी भूमिका रहने वाली है इन सभी विषयों पे बहुत ही विशद और सारगर्भित चर्चा रहेगी

वा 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 से, तो वो से हमारा पहले ही मैं का फर्क है प्रयासों में कोई कमी नहीं है मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में आपको ये ब्रीफिंग दे रहा हूँ हमने ऑलरेडी एकदम मन बनाया हुआ है कि जिस दिन अहमदाबाद चैप्टर से बहुत सॉलिड प्रपोजल आएगा हम काउंसिल से प्रतिबद्ध हैं कटिबद्ध हैं क्या अहमदाबाद चैप्टर को और अपनी लैंड और बिल्डिंग इंडिपेंडेंट हो प्रयासों में कहाँ पे अभी पड़ाव तक पहुँचा है इसमें समाचार टुडे न्यूज चैनल ने टीम आने सत्य से तेज बताओ से आप जोता रहो समाचार टुडे न्यूज चैनल गुजरात धरती नो गुजरातियों माटे एटले के समाचार टुडे न्यूज અમારી સમાચાર ટુડે ન્યૂઝ ચેનલને ને લાઈક કરો શેર કરો અને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને જોડાયા રહો સમાચાર ટુડે ન્યૂઝ ચેનલ સાથે